ગાંધીનગર જિલ્લાના કલોલમાં નંદા મારુતિ શોરૂમમાં પંદર દિવસ પહેલા મધરાતે ચડ્ડી બનિયાનધારી ગેંગે સિક્યુરિટી ગાર્ડને બંધક બનાવી લગભગ સાડા છ લાખની મત્તાની લૂંટ ચલાવી શોરૂમમાંથી રોકડ અને સોના ચાંદીની વસ્તુ મળીને સાડા છ લાખની મત્તાની લૂંટ ચલાવનાર ગેંગ દાહોદ જિલ્લાના ખજુરિયા ગામની હતી આ ગેંગના સદસ્યોએ રાજકોટ જિલ્લા અને રાજકોટ શહેરને પણ ટાર્ગેટ કર્યું હતું રાજકોટ ગ્રામ્યના જિલ્લા વિસ્તારોમાં ઘરફોડ ચોરી કરી હતી અને છેલ્લા ત્રણ વર્ષથી નાસ્તા ફરતા ખૂંખાર આરોપીઓને ગાંધીનગર પોલીસે ઝડપી લીધા છે લૂંટ ધાડ અને ચોરીના લગભગ તેર જેટલા ગુનાની આ આરોપીઓએ કબૂલાત કરી છે ગાંધીનગર જિલ્લા પોલીસ વડા રવિ તેજાએ તેઓની અલગ પ્રકારની મોડસ ઓપરેન્ડી પણ જણાવતા કહ્યું કે મુખ્ય સૂત્રધાર દિવસે મજૂરી કરતો હતો અને કલોલમાં જ રહેતો હતો ટાર્ગેટ બનાવી ત્યાં રેકી કરતો હતો અને બાદમાં દાહોદથી સાગરીતોને બોલાવી ધાડ કે લૂંટને અંજામ આપતો હતો पुलिस अंगत ने मदद की एक आकृत को वरिष्ठ आधार कर मेन आरोपी का नाम है राम सिंह पालस ये दाहोद का रहने वाला है एंड पहलेपन गुना इतिहास धरावे थे लगभग इस बार बारह गुना के कबूलात किया जिसमें नौ ऑफेंसेस जो है रजिस्टर्ड है गांधीनगर डिस्ट्रिक्ट का अलग अलग पुलिस स्टेशन में जैसे कलूर शहर कलूर का मानसा पुलिस स्टेशन में चोतरपुर पुलिस स्टेशन इसके अलावा तीन ऑफेंसेज इन्होंने कोशिश किया बट इनको कुछ पैसा नहीं मिला वैसे सातलीजा और खलोल तालुका में कुछ ऑफेंसेज में ये वॉन्टेड है राजकोट शहर और राजकोट रूरल डिस्ट्रिक्ट में तीन ऑफेंसेज में ये वॉन्टेड है तो दो हजार बीस तक घरपुर थी इनका गुनाई इतिहास देखते हैं तो ये एयरपोर्ट में भी था पहले कुछ लूट की ऑफेंसिस में था एंड दाड़ के ऑफेंसेस में भी था अभी गांधीनगर में जो मैं गुना बता रहा हूँ उन्नीस अगस्त का ये डार की अटक है डार की बना है बना हुए उससे पहले लास्ट कुछ महीने पहले कलोल तालुका में लूट की बना बना है आइस की फैक्ट्री में ये भी कबूल है उसके अलावा नवगढ़ को डिटेक्ट हुआ है इनका मेन एमो यही है कि ये राम सिंह राम सिंह महीना की लास्ट टू ईयर्स से कलोल में रह रहा है तो ये रेकी करेगा दिवस दरमियान रेकी करके अपना टीम को दाहोद जाके लेके आते हैं फिर अराउंड छह सात बजे जाड़ी जाके में चुप जाते शाम को चुप के फिर रात में एक दो बजे बाहर निकल के अपना जो टारगेट है वहाँ करने का कोशिश करते हैं सर केवल राज्य राज्य में ही है या इंटर स्टेट भी अभी हमने राज्य में ऑफिस डिटेक्ट हुआ एंड ये मेजरली जो है इंडस्ट्रियल को या कमर्शियल एस्टैब्लिशमेंट्स को टारगेट करते हैं अगर इनके लिए इतना प्रायोरिटी नहीं है दिवस करता था था ये ये आता दिवस दरमियान मजदूरी करता था जो डेली मजदूरों जो एक जगह होते वहाँ पे इकट्ठा होते हैं फिर अलग अलग मजदूरी में जाते